अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करना कि तुम सारे ठीक ठाक हो। सो तो अज अस मौजूद हैं जनाब कठार ना आखिरी कोना बड़ोठा। इस तो पारे पासे असन आई जना दरिया सने पिछाया, ठीक है। तो उस तो पारे पासे आई जनाब पाकिस्तान। हूँ पिछा ये तकी सकने हो जनाब बाहर अपनी कनकाई ना शैल मारने पे। तो कोलू इत्थें यही दसा मैं, पर मसला है कि अग्गै प्लेयार तो प्लेयार आखने जे प्लेयार टप्पया जाए तो इत्थै ही कुटसा। तो इस मारे हूँ इतने दूरों तुसें दसने पे ड्रोन भी आंदा, ड्रोन भी डरने। तो फिर मुड़ी अच्छा आए वे किस मारे हैं आज जनाब असां एक फिश पार्टी करनी है। मच्छी आंदी भी है तो उसकी बनाना असां बिल्कुल दरिया ने कोने पर बेही है। वो पारे पसा जनाब इतों दरिया ने पारे पसा जासा कश्ती ने जरिए तो पारे पसा जाई तो उत्थे जनाब मच्छी बनानी है। वो बनासा जनाब ऐ पुचिए साढ़े कुक मैन साहब भी इ'यां मच्छी बनासन तुसें पूरा प्रोसैस दस्सां। तो उस तो बाद मुड़ी मच्छी किस तरह बनाने किस तरह साफ करने सारा कुछ तुसें दस्सां। नाल असें गी जाच सी तो हूँ जुल्ले पार बल्कि पहले ड्रोन डरने तुसें पहले ड्रोन व्यू दस्सने। फिर मुड़ी जेह्ड़ा कश्ती ला भाई होरे जनाब उ'नें कि पुज्जी आए सन इ'यां यकीनन। फिर उस तो बाद जनाब कश्ती पर पेई ते जाना पार ओह् तुसें सारा व्यू दस्सां।
देखी सकते हो साड़ी मच्छी जनाब तल होनी पी है। इधर तो कोई इसकी मसाला लगा हुआ ये जो रहनी पी है वो माँ शेर ही बादी खासा। हाँ वो बिल्कुल को लादी है माँ शेर इसकी मछली की किस्म ही आए। अच्छा ये भी रहनी पी है जा तो नौजवान सारे पास तैयारी जी जी तल होनी पी गुलफामी ये सिंघाड़ा ही वो माँ शेर। अच्छा अच्छा इस तरह मुख्तलिफ किस्म की वैरायटियाँ हैं जनाब। कड़ा उन्हें की पता लगती मिकी कड़ा पता लगना क्या यार। हाँ जी जनाब पहला आसन तैयार हो गया माशाल्लाह माशाल्लाह वक्ती जनाब कुछ बहुत बड़ी ज़बरदस्त आई रही है मछली नहीं हमला करने से पूरी टीमां तैयार हैं जनाब तक बिल्कुल जो नौजवान के साथ बैठे हैं बिल्कुल तैयारी अच्छा जनाब फिश पार्टी होगी है ड्रोन शॉट वगैरह भी चाहिए कि हूँ बस नेरा पी गया कंप्लीटली इसलिए असा जनाब निका जुगाड़ किया हुआ कि फोने नहीं जरा फ्लैश लाइट ही ना वो ऑन की तो मैं जनाब वीडियो बननी पी है तो भाई मोइन होना जनाब बड़ी बड़ी मेहरबानी इन्होंने कि वो फ्लैश लाइट ऑन की ने। अच्छा उम्मीद कर कि वीडियो तुसें पसंद आई उसी तो ड्रोन शॉट जेह्ड़े वो भी पसंद आए सन मुड़ी मच्छी जेह्ड़ी कोई थोड़ी बहुत बनाई है वो भी तुसें पसंद आई उसी मछली की है अच्छा जनाब मछली लैन ली पी है तो हूँ असें दियो इजाज़त मिलने मुड़ी अगली वीडियो में इस तक अल्लाह हाफिज़।